નમસ્કાર વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલમાં આજના વિડીયોમાં આપણે સામાયિક મૂલ્યાંકન ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની જે છે એકમ કસોટી તેની જે પ્રશ્ન બેંક આવે છે તેનું સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો જોઈએ પ્રશ્ન નંબર એક પરિચ્છેદ કો પડકર પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ ટોટલ પાંચ ગુણનો પ્રશ્ન છે અહીં સરસ મજાનો ફકરો આપેલો છે ફકરાના આધારે કેટલાક પ્રશ્ન પૂછેલા છે તેનો આપણે જવાબ લખવાનો રહેશે પહેલો સવાલ નીચે દે ગયે શબ્દો કા સમાનાર્થી શબ્દ परिच्छेद में से ढूंढिए उपयोग ज्ञानी तो ज्ञानवान तो बीजो सवाल निरंतर अभ्यास शब्द का, तो का अर्थ है सतत और लगातार प्रयास याद सीखने की क्रिया त्रीज रस्सी रगड़ने से कठोर पत्थर पर भी निशान बन जाते इसका आशय लिखिए तो जवाब से रस्सी रगड़ने से कठोर पत्थर पर भी निशान बन जाते है का आशय है प्रतिस्पर्धा और मेहनत से भले ही स्थितियां कठिन हो परंतु उच्च स्तर पर पहुंचना संभव है चौथा तो तो सवाल किसी भी विषय में कुशलता कैसे प्राप्त कर सकते हैं तो जवाब से किसी भी विषय में कुशलता प्राप्त करने के लिए विद्यार्थियों को सतत प्रयास करना निरंतर अभ्यास करना और उस विषय में रुचि बनाए रखना आवश्यक है पांचवो उपरयुक्त परिच्छेद का योग्य शीर्षक लिखिए तो जवाब से उपरयुक्त परिच्छेद का योग्य शीर्षक निरंतर अभ्यास ज्ञान और कुशलता की कुंजी है विभाग नंबर बी आरोप परिच्छेद को पढ़कर प्रश्न के उत्तर दीजिए पांच गुण प्रश्न है तो जो ये पहला सवाल इंसान सफलता कैसे प्राप्त कर सकता है तो जवाब इंसान को सफलता प्राप्त करने के लिए श्रम करना होता है बिना मेहनत के सफलता का स्वाद कभी भी नहीं चखा जा सकता बीजो सवाल पक्षियों के उड़ना क्यों सिखाया जाता है तो जवाब पक्षियों को उड़ना सिखाया जाता है ताकि वे अपना पालन पोषण खुद कर सके खाने पीने के लिए बाहर जा सके सवाल मनुष्य श्रम से क्या क्या प्राप्त कर सकता है तो जवाब मनुष्य श्रम से सारी चीजें प्राप्त कर सकता है जैसे कि सफलता सुख सुविधा और एक मुकाम हासिल कर सकता है चौथा सवाल रद्दीपी हाथ न आना मुहावरे का अर्थ क्या होगा तो जवाब रद्दी भी हाथ न आना मुहावरे का अर्थ है कि बिना मेहनत के कोई भी चीज सही तरीके से नहीं हो सकती पांचव परिच्छेद के लिए उचित शीर्षक दीजिए तो जवाब है उपर्युक्त परिच्छेद के लिए उचित शीर्षक श्रम सफलता की पहली कुंजी है ત્યારબાદ विभाग 3 अपेलो है जो है देना प्रश्न पहला हम पर किस-किस का ऋण है तो जवाब है हम पर माता मातृभूमि और मातृभाषा का ऋण है दूसरा सवाल माता का ऋण हमें क्यों अदा करना चाहिए तो जवाब से माता का ऋण हमें इसलिए अदा करना चाहिए क्योंकि वह हमें जन्म देती है हमें पुष्ट करती है और अपने भावनाओं को प्रकट करने की शक्ति देती है किस व्रत का पालन करना अत्यंत कठिन है तो जवाब से मातृभूमि की सेवा में तत्पर हो जाना एक कठिन व्रत का पालन है चौथ तो सवाल किसे देशभक्त नहीं कहा जा सकता तो जवाब से जो अपनी मातृभूमि का तिरस्कार करता है उसे देशभक्त नहीं कहा जा सकता પાંચમું ગધ્યાંશ ઉપર માતા જવાબ આવશે એક અચ્છા જંગલ જૈવિક ભંડાર ઘર કહેલાતા હે બીજું જંગલ કો જ્યાદા છાંટને યા ખતમ કરવાથી ક્યાં નુકસાન હોતા હૈ તો જવાબ આવશે જંગલ કો જ્યાદા છાંટને યા ખતમ કરને પર उन पौधों का नष्ट हो, होने का खतरा होता है जो बाद में बहुमूल्य हो सकते हैं। त्रिजु पर्यायवाची शब्द लिखिए जंगल और बहुत तो पर्यायवाची शब्द वन अथवा तो जंगल वन तथा ने बहुत को अत्यधिक चौथा सवाल जंगल को नष्ट करने से क्या नष्ट हो सकता है तो जब हम से जंगल को नष्ट करने से कोई भी जरूरी वस्तु नष्ट हो सकती है जो खाने औषधि या अन्य उपयोग में उपयोगी होती हो ताको इस परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए तो जवाब है जंगल जैविक भंडार घर। ત્યારબાદ વિભાગ નંબર 5 આપેલો છે. એમાં પ્રશ્ન નંબર 1 જોઈએ. ઐતિહાસિક ગ્રંથોમાં પરોપકાર કે કોન કોનસે ઉદાહરણ मिलते हैं? तो जवाब है ઐતિહાસિક ગ્રંથોમાં પરોપકાર કે ઉદાહરણ રદિજી કા બલિદાન, રાજા શિબી કા, पांडुक के प्राण का अंगदान, મર્સી દયાનંદ કી જગન્નાથ કે પ્રાણ કી રક્ષા। ने हमें क्या दी है तो ने हमें दी है कि भोजन करवाना चाहिए विद्वानों को विद्या का प्रचार करने में मदद करनी चाहिए तीजू देश एवं समाज की उन्नति किस प्रकार होगी देश एवं समाज की उन्नति सभी अपनी सामर्थ्य शक्ति के अनुसार परोपकार करते रहे

लोग ने भगवान को किस प्रकार बांट लिया है तो जवाब से कुछ लोगों को भगवान मंदिर में तो कुछ लोगों के भगवान मस्जिद में रहते हैं कुछ लोगों ने अपने भगवान के लिए गिर बनाए एक ही भगवान को लोग उनकी अलग अलग तरीके से पूजा करते हैं इस तरह लोगों ने भगवान को बांट लिया है त्रीजों सवाल बड़े लोगों के लक्षण कौन कौन से होते हैं तो जवाब से अपना कर्तव्य निष्काम भाव से करना चाहिए अपने उद्देश्य के प्रति हमारी दृढ़ आस्था है उसे पाने के लिए हमें कर्म लगे संपूर्ण आत्मसमर्पण होना चाहिए हमारे जीवन में श्रम सेवा सरलता विनम्रता और सादगी हो यह आवश्यक है हम जो कहे वही करें और अपने राष्ट्र को लाभ पहुंचाने की वृत्ति रखें चौथा तो सवाल समुद्र ने कैसा रूप धारण किया है तो विद्यार्थी मित्रों प्रश्न ना जवाब में तखी ने अपेलो यार मैं पात्रम सवा चट्टानों की प्यास कैसे बुझाई जा सकती है तो ऐनो जवाब पर मैं तुमने रखेंगे अपेरो विभाग नंबर 2 प्रश्न नंबर 2 प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला सवाल किसने कभी हार नहीं मानी है तो जवाब है समुद्री तूफानों से मानव ने कभी हार नहीं मानी बिजू आज सिंधु ने क्या उगला है तो जवाब है आज समुद्र ने जहर उगल लिया है પછી આગળનો સવાલ कबीर साय से कितना मांगते हैं तो जवाब से कबीर संग्रह करना उचित नहीं समझते वे भगवान से उतना ही अन्न और धन मांगते हैं जितना उनके परिवार निर्वाह के लिए आवश्यक है उनके परिवार में कोई भूखा न रहे और दरवाजे पर आया हुआ कोई साधु फकीर भी भूखा न जाए कबीर इससे अधिक आने की इच्छा नहीं करते चौथा तो सर कच्छ की शेर इकाई के लेखक का नाम लिखिए तो जवाब कच्छ की शेर इकाई के लेखक का नाम हरेश झोड़किया है पांचवा सवाल किसकी मुस्कान को कोई नहीं रोन पाएगा तो जवाब से सर्वोदय समानता का भाव फैलाने पर लोगों में परस्पर अपन तो की खुशी होगी तब कोई किसी पर झुलम नहीं जुलम कर उनकी मुस्कान को रोंद नहीं पाएगा अर्थात नष्ट नहीं कर पाएगा त्यार विभाग नंबर त्रन प्रश्न नंबर बे प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला सवाल इंदिरा गांधी ने अपने राजनीतिक गुरु किसे माना है तो जवाब अवश्य इंदिरा गांधी शास्त्री जी को अपना राजनैतिक गुरु मानती थी बीजू कबीर ने साइ शब्द का प्रयोग किसके लिए क, किया है तो जवाब कबीर ने साइस शब्द का प्रयोग भगवान के लिए किया है रहीम किसको बड़ा मानते हैं तो जवाब से रहीम नम्रता का महत्व जानते इसलिए वे उसे बड़ा मानते हैं जो बड़ा होकर भी कभी अपनी बड़ाई नहीं करता चौथा तो तो सवाल कवि के हृदय में आज क्या उठा है तो जवाब कवि के हृदय में आज भावनाओं का ज्वर उमड़ पड़ा है पांचवा सवाल पत्र लिखने वाले का पता किस ओर लिखा जाता है तो जवाब पत्र में सबसे ऊपर वारी और अपना पूरा पता दिनांक लिखा जाता है विभाग नंबर चार पहला सवाल कभी पतवार को किस और घूमने को कहते हैं तो जवाब से कभी पतवार को तूफानों की ओर घूमने को कहते हैं बीजो सवाल बिना सोचे काम करने से क्या होता है तो जवाब से उसे पछताना पड़ता है जो बिन सोच काम करता है त्रिजु शास्त्री जी ने अपने पढ़ाई क्यों छोड़ दी तो जवाब अवश्य शास्त्री जी ने बाबू से प्रभावित होकर अपनी पढ़ाई छोड़ दी चौथा सवाल अंजार में किसकी समाधि है तो जवाब अवश्य अंजार में सहसल तो की स्मृति में अवनी मंदिर दर्शनीय है पांचवू मत बांटो इंसान को कविता में किन किन धर्मस्थलों के नाम समाविष्ट है तो जवाब अवश्य के मतवा तो इंसान को कविता में मंदिर मस्जिद और गिरजाधर आदि के रूप में धर्म स्थानों की नाम समाविष्ट है त्यार प्रश्न नंबर पांच पहला सवाल अथवा तो विभाग नंबर पांच तेनो पहला सवाल उजाले को बंदी बनाने का क्या अर्थ है तो जवाब है कि उजाले को बंदी बनाने का अर्थ है उसे अपने अधिकारों में रखना इसलिए बिजली की रोशनी कभी धनवानों के घर में नहीं दिखाई देती है गरीबों की झोपड़ी में नहीं जो जी की जीवन जीवन पर पर किसकी आदर्श पर चलते रहे तो जवाब जी है महात्मा तो गांधी तथा प्रभु मुझे अधिक धन और संपत्ति नहीं चाहिए मुझे केवल इतना दीजिए जिसमें मेरा परिवार अच्छी तरह से पेट भर सके मैं भी भूखा ना रहूं और मेरे घर में कोई जरूरतमंद अतिथि भूखा ना चाहे चौथा सवाल अंधड़ में साहस तोलो का क्या अर्थ है तो जवाब इस में साहस तोलो का अर्थ है कि पांचवा सवाल तो आप... रेगिस्तान की झांकी कहा से होती है तो जवाब अवश्य काला पहाड़ पर चक्कर रेगिस्तान की झांकी होती है तार बाद विभाग प्रश्न नंबर त्राम पत्र लेखन कीजिए विभाग एक पहलू ग्रीष्म की छुट्टियों में अपने मित्र को अपने गांव આમંત્રિત કરે હેતુ પત્ર લખીએ તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પ્રકારનો જવાબ મેં તમને લખીને આપેલો છે बीजो विभाग सवाल आपने की हुई किसी यात्रा का वर्णन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए तो जवाब लखीलो विभाग नंबर त्र अपने स्कूल के की किसी समस्या के बारे में प्राधान को पत्र लिखिए विभाग नंबर चार छुट्टी के लिए प्रधान अध्यापक को पत्र लिखिए विभाग नंबर पांच स्वास्थ्य अधिकारों को गंदगी के बारे में शिकायत के पत्र लिखिए

बिजु, ने कहा है, जल्दी हो तो जवाब अरे आप यहाँ कहते हैं लगा तो जवाब जय और विजय दिव्य के भाई है तो जवाब आर विभाग नंबर पांच पेलो सवाल वे पेड़ के नीचे खड़े है तो जवाब आ बीजू विमान धीरे धीरे उतरा तो जवाब आज लड़का चाचा के साथ आया तो जवाब आत ચોથું પંકજ બહુત બોલતા હે તો જવાબ આવશે બૌધ અને પાંચમું દેવિકા ઓર મહેશ્વરી સગી બહેને હે તો જવાબ આવશે ઓર વિદ્યાર્થી મિત્રો આ વિડીયો જોયો સાંભળ્યો ને સમજ્યા તે બદલ આપ સર્વ વિદ્યાર્થી મિત્રોનો ખૂબ ખૂબ આભાર આવા જ એક નવા વિડીયો સોલ્યુશન સાથે આપણે ફરી મળીશું ત્યાં સુધી આ વિડીયોની લિંક તમારા મિત્રો સાથે શેર કરજો અને ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરજો